even get to cross. Hello guys, welcome to my YouTube channel Traveler on Two Wheels. So today is 23rd September and we are going for off-road trail so in haridwar. So आगे कुछ दोस्त खड़े हैं, मिलते हैं फिर कंटिन्यू करते हैं. Yes, so finally we entered in Chilla range in haridwar and ये रास्ता towards ऋषिकेश चले जाता है अगर हम सीधे से जाते रहेंगे. बट जो हमारा जो ऑफ-रोड ट्रेल है वो रास्ते में ही कट जाएगा. तो अभी हम रुकेंगे आके, थोड़ा चाय वगैरह पियेंगे. मौसम इतना प्यारा हो रहा है यार, ठंडी ठंडी हवा चल रही है एंड लवली, मतलब काफ़ी टाइम बाद निकले. तो आगे रुकते हैं, तब बात करते हैं आराम से. सो फाइनली आफ्टर राइडिंग अराउंड 10 to 20 किलोमीटर्स, मे बी 20 किलोमीटर्स, वी रीच दिस मिडिल पॉइंट. तो सामने जो जा रहा है हमारा रास्ता वो चले जाएगा विंध्यवासिनी, जहाँ हमें ऑफ रोड जाना है, और इस साइड जा रहा है ऋषिकेश की तरफ. और व्यू हो रहा है बहुत प्यारा, ठंडा ठंडा मौसम हो रहा है, बढ़िया कोल्ड ब्रीज चल रही है. जस्ट सी दिस लोकेशन यार, क्या व्यू चल रहा है. चिड़िया, नदी, पहाड़, ठंडा मौसम, साथ में चाय, खतरनाक ही हो रहा है यार. मतलब मन नहीं कर रहा है यहाँ से उठने का, लेकिन ऑफ रोड भी तो बननी है, मज़े भी तो लेना है अभी. तो बस एक चाय पी रहे हैं भाई लोग, बस इसके बाद रेडी होके फिर आपसे मिलता है जैसे ही मैं बाइक पे बैठता हूँ. तो तब करते हैं स्टार्ट. तब तक हम चाय पी के मज़े लेते हैं फुल पावर. तो हम निकल पड़े अपने ऑफ रोड ट्रेल की तरफ. चाय पी लिया, ताज़गी आ चुकी है और अब फुल पावर बूम होने वाला है सीन. बी रेडी गाइस. एंड बहुत ही सही ट्रेल है और काफ़ी डिफिकल्ट भी है. तो जो मेरे साथ ये दोस्त हैं, इनको मतलब पहली बार आ रखे हैं, तो करते हैं इन्हें भी कुछ. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Getting lost. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross.
more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Till I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Yeah, shoot, yeah, shoot, yeah, shooting, yeah, shooting shots. Shooting stars, shooting stars. Didn't even get to cross. लौंडे हम आ चुके हैं कहाँ पे, विंध्यवासिनी पे। और ये नदी कुछ ज़्यादा ही गहरी लगती भी हमें। हमारा एक बंदा देखने जा रहा है, ईशान ब्रो, व्हाट्स अप। अबे नहीं है भाई, गहरा नहीं है। दिखा, मैं बनाता हूँ। गहरा नहीं है। हो जाएगा, बाइक से हो जाएगा। अरे ओके रिपोर्ट है ब्रो, ओके रिपोर्ट है, हो जाएगा, कोई बात नहीं। कहाँ पर है ये बता ना, तू मत गिरियो पत्थर। अबे वहाँ कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ तक पहुँच जाए बस, वहाँ तक पहुँच जाए बस। और ओके, आओ चलो, निकल गई। रेस दे दे, हो गया, कोई दिक्कत नहीं है ब्रो। अबे सुन, स्टार्ट कर ले जान, स्टार्ट कर ले। बाहर हो गई, पानी के बाहर है, मैंने देख लिया। टायर से पकड़ के निकाल, टायर से पकड़ के आगे वाले टायर को खींच। और होली शिट सिंह, हमारा भाई बच चुका था, अब निकाल लिया। मेरी बारी है भाई। Shooting star, got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Till I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because एंड राइट नाउ मैंने अपनी बाइक निकाल चुका हूँ और ये धुआं निकलते हुए बाइक से धुआं ही धुआं। और ये है, ऐसा बोलना चाह रहे हो तुम? तो कैसा एक्सपीरियंस रहा तुम्हारा विंध्यवासिनी का आज का? पहाड़, हाँ भाई जी, आपका कैसा रहा? ये तो भीगा ही नहीं भाई। तो यहाँ में अपना भाई मिल चुका है। तो हम फाइनली यहाँ पे आ गए एंड एक प्यारा सा डॉगी है मेरे सामने। एंड अब थोड़ा मैगी वगैरह खाएंगे, यहाँ पे चाय वगैरह पियेंगे। बहुत ही मतलब प्यारा मौसम हो रखा है यहाँ पे। चलते हैं यार आगे थोड़ा, तब तक मैं याद एक दो फोटो क्लिक करता हूँ। निकलने का टाइम एंड खा लिया है, पी लिया है, हो गया आज का थोड़ा बहुत बढ़िया था। लौंडो को मज़े आ गए एंड नाउ वी आर लिविंग। ये कुछ नज़ारे हैं आगे। आई होप अब लोगों को मज़ा आया होगा। तो अब मैं यहीं पे करता है क्लोज्ड एंड
आई होप यू गाइज इन्जॉयड। अगर कुछ होता है आगे तो मैं कंटिन्यू करूँगा, व्लॉग को बनाता हूँ, शूट करते हैं। अदरवाइज़ घर जाके मिलते हैं, तब तक के लिए अगले व्लॉग में मिलेंगे। बाय, शब्बा खैर, सी यू।